हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो अभी बजे सुबह के 9। मैं नहा के रेडी हो चुका हूँ। हमने फूल में पानी डाल दिया है और कल हमने बहुत पतंग जगाया था तो छत बहुत गंदा हो गया है। इसके लिए ये जो अनवी है वो झाड़ू मार रही थी। देखिए आप लोग, पूरा घर सफाई कर रही है। तो मेरे वीडियो में एंड तक बने रहिए और मैं शॉर्ट वीडियो भी ओरिजिनल साउंड में अपलोड कर रहा हूँ, तो जाके वो भी देखिए, उसको भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मस्ती रहिए। तो मेरे वीडियो में एंड तक बने रहिए। मिलते हैं थोड़ी देर बाद। चलिए बाय बाय। देखिए ये पूरा घर सफाई कर रही है छत की, पानी डाल के। और ये गधा अभी भी मस्ती में ही है। ये अभी अपने पतंग में लगा हुआ है और इसे अपना आधा पतंग देखिए वहाँ रखा है। ये काम कर रही है। बाद में हम लोग वापस से पतंग उड़ाएंगे और चील मारेंगे। गाइस फरवरी आ रही है, फिर मार्च आएगा, अप्रैल आएगा, मई आएगा, जून आएगा, जुलाई आएगा। इतने ध्यान से क्या सुन रहे हो? फरवरी आ रही है तो आने दो। कोई आने से किसी को रोक पाया है? साला जिंदगी में जो ही आ रहा है काट के जा रहा है। फरवरी आ रही है तो आने दो। कल सुबह एक लड़की का मैसेज आया, बेबी 143। हमने बोला बेबी इसका क्या मतलब है? तो बोलती है बेबी आई लव यू। हमने कहा ठीक है। फिर बोलती बेबी तुम भी बोलो। मैं बोला बेबी 299। बोलती इसका क्या मतलब? हमने कहा जियो का रिचार्ज। ये देखिए मेरी फ्रेंड को कैसे पतंग उड़ा रही है। ये है मनीषा। इसको इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, अमीषा श्रीवास्तव के नाम से। और ये रहे मेरे कुछ चिंगू मिंगू। ये देखो, ये निखिल के दोनों दोस्त हैं। और इस बार कुछ मज़ा नहीं आ रहा उत्तरायण में, वो वाइब्स नहीं आ रही हमको। आसमान में उतने कुछ पतंग भी नहीं दिख रहे। और आज भी हमको छुट्टी मिली है SPNIT से, हमारे जहाँ पे मैं इंटर्नशिप कर रहा हूँ। और ये कब से ट्राई कर रहा है पतंग उड़ाने की, इससे वजह से पतंग ही नहीं उड़ रही है। 16,000 पेमेंट देते हैं। सनसेट देखिए आप लोग। और अभी हम जा रहे हैं, थोड़ा हमको चौटा में काम है, फिर वहाँ से हम जाएंगे अपनी दीदी के घर पे, क्योंकि आज दीदी घर पे आ रही है। आप खाली व्यू देखिए, व्हाट अ व्यू, लुकिंग लाइक अ वाओ। तो ये हम जा रहे हैं दीदी के ऊपर। और मैं अपनी दीदी घर पे इसके लिए ज़्यादा जाता हूँ क्योंकि मुझे GIDC बहुत पसंद है। बहुत मतलब बहुत ज़्यादा। आई लाइक GIDC। और GIDC मुझे इतना पसंद है कि मैं अपनी दीदी घर पे हफ्ते में 1-2 दिन चला ही जाता हूँ। दीदी घर से आने के बाद मेरे फ्रेंड का फ़ोन आया कि चलो हम चलते हैं आइसक्रीम खाएं। तभी हम जा रहे हैं रजवाड़ी आइसक्रीम सिग्नेचर। जो रजवाड़ी आइसक्रीम है वो सिग्नेचर गैलेरिया पे है, महावीर टर्निंग पे। और यहाँ पे बहुत सारी वैरायटी की आइसक्रीम मिलती है। और मिल्क शेक है, थिक शेक है। और हमने ऑर्डर किया था किटकैट ओरियो थिक शेक। देखिए आप, मैं अपने फ्रेंड के साथ गया था यहाँ पे। वीडियो बना रहा है।